अस्सलाम वालेकुम गाइज़, क्या हाल है? ठीक है। आज हमारे पास है ही है जी किया रियो। तो गाइज़ ये स्टार्ट नहीं हो रही। जब हम सलफ मारते हैं क्रैंक करती है लेकिन स्टार्ट नहीं होती। तो अब मैं इसका मसला दिखाता हूँ। ये स्विच ऑन है और इसकी जो चेक लाइट है वो ब्लिंक आ रही है। तो सबसे पहले हम इसको स्कैनर लगाएंगे और देखेंगे कि कोड कौन सा आ रहा है। इस टाइम चेक लाइट जो है वो स्टेबल नहीं है, वो ब्लिंक आ रही है। फिर भी हम चेक करते हैं स्कैनर इसको उठाता है कि नहीं उठाता। तो ये स्कैनर हमने लगाया हुआ है। अब ये विन नंबर मांग रहा है। इसको विन नंबर हम गाड़ी का बताएंगे और फिर ये आपको मॉडल भी बताएगा। ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। तो ये विन नंबर हम लिख रहे हैं इसके अंदर। तो गाइज़ ये देखें, ये इसके अंदर डिटेल आ गई है। 2011 मॉडल है किया रियो। तो ये इसकी हेल्थ रिपोर्ट हम इसकी ले रहे हैं और अभी देखते हैं कि इसके अंदर कोड कौन कौन से आ रहे हैं। ये देखें, अभी भी चेक लाइट इसकी ब्लिंक आ रही है और अभी भी ये स्कैनर की हेल्थ रिपोर्ट ले रहे हैं लेकिन कोड इसमें कोई भी नहीं आ रहा। तो ये देखें, इसने वार्निंग दे दी है कि स्कैनर कनेक्ट पीसीएम से नहीं हो रहा। तो ये वापस होम पे चला जाएगा। ये देखें, ये भी दोबारा वापस आ गया होम पे। इसका मतलब है कि स्कैनर इसको नहीं डिटेक्ट कर रहा, क्योंकि इसके अंदर कोई ना कोई मसला आ रहा है जिसकी वजह से ये स्कैनर डिटेक्ट नहीं कर रहा। तो इसको हम चेक करेंगे। इसकी आपको मैं दिखाता हूँ। इसकी मैंने फ्यूज़ बॉक्स वगैरह भी खोला है। अभी मैं चेक करता हूँ इसके अंदर मसला कौन सा आ रहा है। कोई कनेक्शन लूज़ है या फिर कोई वायरिंग का मसला है या कोई ग्रिप लूज़ है, वो सब कुछ मैं चेक करता हूँ। और ये कंप्यूटर भी मैंने इसका ओपन किया हुआ है। कंप्यूटर भी चेक करता हूँ। मैंने चेक किया कंप्यूटर, लेकिन कंप्यूटर के अंदर कोई शॉर्टी नज़र नहीं आ रही। मतलब अक्सर पानी गया होता है, पानी से वो जंग की वजह से शॉर्ट हो जाता है, लेकिन इस तरह का कोई मसला नज़र नहीं आ रहा। तो अभी हम चेक करते हैं इसको और जो वायरिंग है वो भी चेक करते हैं। फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर मसला क्या आ रहा है। तो ये अंदर वाला फ्यूज़ बॉक्स भी मैंने खोल लिया और इसके सारे ग्रिप जो हैं वो निकाले हैं। निकाल के अच्छे तरीके से मैंने वापस लगाए हैं। मैंने कहा कोई ग्रिप वगैरह लूज़ ना रह गया हो। तो ये मुकम्मल मैंने फ़िटिंग वगैरह की है इसकी दोबारा। और आप फिर एक दफ़ा इसको चेक करते हैं इसके अंदर मसला एज़ इट इज़ आ रहा है या कोई इसमें फ़र्क नज़र आया है। तो गाइज़ ये इसका स्विच ऑन करता हूँ मैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, स्विच ऑन किया लेकिन मसला उधर का उधर ही है। चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। तो अभी बाहर से इसका फ्यूज़ बॉक्स मैं चेक करता हूँ। इसकी वायरिंग चेक करता हूँ, कोई वायर लूज़ वगैरह तो नहीं है या कोई डैमेज वगैरह तो नहीं है, कोई शॉर्ट तो नहीं हो रही। तो ये फ्यूज़ बॉक्स मैंने खोला हुआ है और मैं मुकम्मल चेक करता हूँ और फिर आपको बताता हूँ। तो गाइज़ ये सब कुछ मैंने चेक किया और अब जो एट लास्ट वो रह गया है कि इसका कंप्यूटर चेंज करके चेक करते हैं। तो ये मैंने कंप्यूटर एक मंगवाया है, सेम एज़ इट इज़। मॉडल भी इसके सारा सेम है और डिजिट भी सेम है। तो ये कंप्यूटर मैं इसके अंदर लगाता हूँ और टेस्ट करता हूँ कि क्या कि ये कंप्यूटर का मसला है या वायरिंग का मसला है। तो ये कंप्यूटर मैं लगा रहा हूँ और इसकी ग्रिप कनेक्ट करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर मसला एज़ इट इज़ आ रहा है या कोई इसके अंदर कोई चेंजिंग आई है। तो ये मैंने कंप्यूटर इसके अंदर लगा दिया है। अब इसका टर्मिनल वापस लगाऊंगा और अब मैं इसका स्विच ऑन करता हूँ और देखता हूँ कि क्या कंडीशन है। तो गाइज़ ये स्विच ऑन किया है तो देखें चेक लाइट बिल्कुल स्टेबल हो गई है। इसका मतलब है कि कंप्यूटर का कंफर्म फॉल्ट कंप्यूटर का ही है। तो अब हम इसके अंदर स्कैनर लगाते हैं और कोड अब दोबारा चेक करते हैं। ये तो कंफर्म बात है कि जब भी आप कंप्यूटर चेंज करेंगे तो कंफर्म बात है कि मोबिलाइज़र की कोड आ रहा होगा। तो इसके अंदर भी कंफर्म मोबिलाइज़र का कोड आ रहा होगा। फिर भी एक दफ़ा चेक करते हैं, अक्सर कंप्यूटर मैच भी हो जाते हैं। तो ये अभी मैं कंप्यूटर इसका लगा रहा हूँ, इसको कनेक्ट करके और इसका कोड चेक करता हूँ, फिर आपको मैं इसकी कंडीशन बताता हूँ। तो गाइज़ ये हेल्थ रिपोर्ट ले ली और अब ये मैं इंजन में जा रहा हूँ, कोड रीड किया है। तो ये देखें, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मोबिलाइज़र की का मैचिंग का कोड आएगा। तो इसके लिए प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है जो कि हमारे इस स्कैनर में भी मौजूद नहीं है और दूसरे में भी मौजूद नहीं है। तो मैंने एक और कंप्यूटर मंगा लिया है। ये कंप्यूटर मैंने नया मंगाया है। इसके साथ मैंने इसके जो की है वो मुकम्मल मंगा ली है। एक ही गाड़ी का ये कंप्यूटर भी है और मोबिलाइज़र जो की है वो भी मंगा ली है। तो ये कंप्यूटर मैंने फ़िट कर दिया और आपको मैं दिखाता हूँ कि ये मैंने की मुकम्मल ये मंगा ली है। इसकी चाबी और ये मुकम्मल इसका
ये है, यह मैं मुकम्मल इसका चेंज करूँगा। ये इसका ओरिजिनल वाला है, ये ओरिजिनल लगा हुआ है, इसकी ग्रिपें मैंने उतार ली हैं। और अब मैं इसके अंदर ये दूसरा इंस्टॉल करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या ये कंफर्म वही मसला आ रहा है या मोबिलाइज़र मैच हो गया है। तो ये भी एक ही गाड़ी का मुकम्मल सेट मंगवाया है और अब इसको स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ ये गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑन किया है और ये वाला पुराने वाला है और ये नया लगाया हुआ है। अब इसको स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ हम इसको गाड़ी को स्टार्ट किया तो ये देखें गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट स्टार्ट हो गई है। इसका मतलब है कि कंफर्म जो इसका जो कंप्यूटर है इसी का ही मसला है। ये गाड़ी इस टाइम स्टार्ट पोजीशन पे है, तो माशाल्लाह से गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गई है। वायरिंग वगैरह मैंने इसकी सारी चेक की है, वायरिंग का मसला नहीं था और कंप्यूटर का जो इशू आ रहा था और इसका मैंने मुकम्मल सेट लगवा दिया है। तो ये देखें एक्सेलरेशन भी सही ले रही है, मतलब इसका मतलब है कि कंफर्म कंप्यूटर का ही फॉल्ट था। तो अक्सर गाड़ियों में ग्रिप का भी मसला आ जाता है, ग्रिप लूज़ हो तब भी ये इशू चेक लाइट वाला आता है, लेकिन इसके अंदर जो है वो कंप्यूटर का मसला आ रहा था। तो मैं इसकी फ़िटिंग वगैरह मुकम्मल करता हूँ। ये इसकी लोकेशन है कंप्यूटर की, बिल्कुल एयर फ्लो बॉक्स के बिल्कुल साथ लगा हुआ है और ये इसका पुराने वाला पड़ा हुआ है, ये नया है। अब ये भी मैं इसको इसकी जेन्युइन फिटिंग में लगाता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ ये बाहर वाली साइड से सारी इंजन की फ़िटिंग मुकम्मल कर दी है और अब आपको अंदर से भी दिखाता हूँ। अंदर से भी जो इसकी फ़िटिंग है वो भी मैंने मुकम्मल कर दी है। तो अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और गाड़ी हमारी माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल परफेक्ट हो गई है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। तो इस तरह के मसले आते रहते हैं गाइज़। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि इस तरह की नई आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।